खांसी, सांस की समस्या के साथ साथ लंबे समय से बुखार, थकान रहना और भूख कम लगना जैसे लक्षण हैं, तो इसको लंबे समय तक नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये फेफड़ों की किसी गंभीर बीमारी का संकेत हो सकते हैं। बिना जांच के रैंडम दवाइयां लेना बीमारी को बढ़ावा देने जैसा होता है और बहुत बार बीमारी बहुत एडवांस स्टेज में पहुंच जाती है। तो सही और पूरी जांच करवाएं। जांच के बाद बीमारी का पता लगने के साथ उसका पूरा इलाज लें।